बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं मोहम्मद इमरान दूसरे लेते पे यूट्यूब चैनल इमरान होगा सर्विस। आज दी वीडियो दा टॉपिक है मोटरसाइकिल सीरीज 70 सीसी किया इन नाले दुआ करना सारे दोस्त मेरा व्यूअर देखने वाले बिल्कुल ठीक हो सो तुम्हारी दुआ मैं बिल्कुल ठीक हाँ। इधर मसला है कि कोई स्टार्ट नहीं थी भाई, स्टार्ट के जो आते हैं भाई केरी केरी वजह से स्टार्ट नहीं थी। बड़ी जिसम आयल खानी वधिया हुए अगर जो रिंग क्लियर की बना रहे हों ताई मसला बन जाए। अगर मोबाइल कभी आयल खानी वधिया हुए रिंगा की वजह तो प्लग ते खोली वेंदी कभी उंग से स्टार्ट नहीं थी। अगर जैसे कर बैटर का कोई मसला होवे पर बैटरी कचरा होवे पिया तां भी स्टार्ट नहीं थी। अगर कोई करंट का मसला होवे तां भी स्टार्ट नहीं थी। यदि आगे तो दस चुका कि CD 70 सीसी है 6 मॉडल यदि खुलेने दे दें सब तो पहले किक मार के चेक करने पे क्या इन्हें मसला है रहने पहले किक दे दें अलग होता रहने क्या मसला है भैया। ABS मोटरसाइकिल CD 70 सीसी हैं जवाब बिल्कुल जाम वांगू जाम मरेंदा खड़े जिमें कभी सीज नहीं मार वेंदी सीज मार वेंदे। सब तो पहले देखा सब तो पहले टाइमिंग वाली थाली को लेने थाली खोल पे ये पीना सारा कचरा डैमेज नहीं दी एक ये नहीं पता टुट्टी खड़ी है लत्थी खड़ी है क्या इन्हें मसला है वो इन्हें खोल के दिखाने तो आपको सब तो पहले 610 नंबर की चाबी इन्हें खुले सो गेयर लीवर बैठ दे निकल उसके बाद ये 8 नंबर देटी राड 8 नंबर वाले ये काबले खुले सू ये सारा कचरा है पिया बंदे का मैगन खुले ने चलो 14 नंबर की गोटी ना ले नट खुले 14 नंबर वाला उसके बाद शॉट मार के मैगन करसूँ वारी आवे दी कस के दे कस लगा बीच पे बड़ा चोरस इला काबला को लेसूं ये 4 नंबर का कहना वडा रोला बिल्कुल कटा पे फारे के पिया टाइमिंग बिल्कुल लाए गए टाइमिंग गरारी तो वाले तो सारा काम इनका टाइमिंग चेंज की वजह से ये भैया ये स्टार्टिंग ही तो नहीं करना भैया आपने 9 नंबर वाले जो हैं ये खुल गए
साठ मरे सीखूँ तले में पेच दी ये साठ ना जल्दी खुलता होते क्योंकि गड्डी गर्मी कर करे प्रेस थी वेंदे उन्हनि जे ते चीज़ को सट न मारे ते नहीं खुलती ब्रेड करते पे हैं बड़ा रोल खत्म है तो छोटा रोल बिल्कुल ख़त्म किया पैदा में चैन आ गई है ये कचरे रोले थे सारे ये भी सारे ना कचरा लेदा टेंशन रॉडी चेक करने पे हैं कर दें तोता पटरी कर दें और गुडे दें चेक करने मुझे ब्रेक ना 7 मिनट ये पीना टेंशन रॉड सारा टेंशन रॉड ही सारे कोई नहीं है तो हम ये सफाई करें सफाई करके थोड़ी खेने सारा लेकिन मसला है पिया पहन ली सफाई करके हमारे कंपनी ने टाइम चेन पहने पे टाइम चेन पाउंड तो पहले सब से पहले ना अपने बराबर करके सूँ बाजू का तो टाइम चेन दी ये तो 82 नंबर दी होंगी है विचू टाइम चेन बोल के 84 नंबर दी पा देना एक पाउंड तो पहले लाजमी चेक कर दिया करो बराबर करके पाउंड ये तरीका है पिया पैसों अंकल ना तो अगर प्रेस फिर पंप पर गिरा रहे फिर कैसों ऑटोमेटिक में चढ़ी आसी काट के भी अलग कम ना कापड़ा भी तो कर करे सूँ फीचर कंपनी दे रोल में पहने पहने पाउंड ये तरीका है रखसूँ अंगूठे नाल या पेचकस की मदद नाल को गुटे तोड़ से स्विच तो बाद बारी आते छोटे रूले दी टेंशन रबड़ टेंशन रॉड करने पहले दो कम ना ये छोटे छोटे चीज़ा देखना लाजमी होने टेंशन रबड़ ही ख़त्म थी वजह तो उनकी वजह तो टाइम में आवाज़ कर वेंदी है इन तो वैसे सारा सिस्टम आउट है हर शे ख़त्म है फैमिली
बगैर से फिर थी कि हमारे आगे टाइमिंग थी ये टाइमिंग के निशान के खड़े पिया पहाड़ के बीच लगा निशान हेड दे करनी तो पिया नहीं तो यहाँ की टाइमिंग बिल्कुल बराबर होवे तो गड्डी बिल्कुल फिट ही स्टार्ट होंगी है। अगर इन्हें टाइमिंग आउट थी वे गड्डी मिसिंग ही करेंदी है स्टार्टिंग ही नहीं करेंदी तो बोझ ही करेंदी मिसिंग ये टाइमिंग मुश्किल तो नहीं है बाकी मज़ीद दिखेने हैं पहले टाइमिंग बराबर करके दी से ये बिल्कुल टी का निशान के बराबर है तो टी का निशान है पे डेढ़ दे ये बिल्कुल मैगने का निशान इतना बराबर है हेड दे पिया बिल्कुल फिटे पे अल्लाह तो कम नाल ये कौन करने पे स्टार्ट लेने थाली गोल टिकी नहीं लेने पे जी तो ये बिल्कुल फिट थी गल दो कम नाल ताई वीडियो थैंक करने पे एंड मिलते हैं अगली वीडियो अगर सारी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करे सो तो ज़रूर दोस्तों शेयर करे सो तो मोटरसाइकिल का आवाज़ सुने ने बड़ी देख के भी क्या आवाज़ है भैया नंबर तार लगी बिल्कुल फिट है दो कम नाल थैंक करने पे एंड ये बिल्कुल आवाज़ इनका साउंड बिल्कुल ठीक है पिया तो ठीक है तो अल्लाह दुकान वाली ने वीडियो देखेंगे बैंड मिलते हैं अगली वीडियो अगर सारी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ज़रूर दोस्तों शेयर करें लाइक करें अल्लाह हाफिज़।